ख़वातीन व हज़रात, कुछ गाने ऐसे होते हैं जो कलाकार किसी को खो के लिखते हैं और जो गा नहीं सकते वो सुन के रो लेते हैं। तो आप सबकी खिदमत में पेश है किसी की गुजारिश, किसी की इल्तिजा, किसी की शिकायत। ज़रा तवज्जो फरमाएं। ज़ख्म दिल पे है दवा करो, आओ मिलके रस्म मोहब्बत अदा करो। कुछ न कर सको मेरे लिए तो बस ख्वाबों में ही मुझसे मिल लिया करो। आ मिलो कहीं मुझसे के उम्मीद कुछ बाकी है मेरी, तुमसे ना जाने हसरत ही रही हो तुम मेरी, के शायद ये दिन आखिरी हो, हम ख्वाहिश में मर जाए।